हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे खांसी की इलाज के बारे में। दोस्तों, खांसी बहुत खतरनाक बीमारी है। दोस्तों, जब खांसी हो जाती है तो बच्चे से बूढ़े सभी लोग तमाम हो जाते हैं। खांसने से सीना में दर्द हो जाती है और कई तरह की तकलीफें झेलनी पड़ती हैं। दोस्तों, खांसी से छुटकारा पाने के लिए आप लोग डॉक्टर के पास जाते हो और अपना इलाज सही समय पर करवाते हो, तभी भी आप लोग अपनी खांसी से छुटकारा नहीं पा सकते हैं। या कई तरह से जड़ी बूटी का इस्तेमाल करते हैं, तभी भी आप लोग खांसी से छुटकारा नहीं पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, खांसी से छुटकारा पाने के लिए मैं बहुत ही आसान और बेहतरीन नुस्खा लेकर आई हूँ, जिसे लगातार 1 सप्ताह तक इस्तेमाल करेंगे तो आप अपने पुराने से पुराने खांसी को हमेशा हमेशा के लिए जड़ से खत्म कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को पूरा ध्यान से देखें। और दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिया हुआ घंटी को दबाएं, ताकि जब मैं कोई वीडियो डालूं तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप लोग उसे जल्द से जल्द देख सकें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस घरेलू नुस्खे को। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना होगा लौंग। ये आपकी पंसारी की दुकान पर बहुत आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, लौंग हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद है। दोस्तों, लौंग में बहुत सारे गुण होती हैं, तो ये लौंग सभी तरह के इन्फेक्शन को दूर कर सकते हैं और दोस्तों उसके साथ खून को भी साफ कर सकती हैं। दोस्तों, ये लौंग खांसी के लिए बेहद कारगर ही दवा है। दोस्तों, ये खांसी को दवा बनाने के लिए 5 से 6 लौंग लेना होगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस घरेलू नुस्खे को। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले आपको 5 से 6 लौंग लेना होगा और उसके बाद 1 गिलास ठंडा पानी लेना है और पानी में इस लौंग को डाल देना है और उसके बाद गैस जला करके इस पानी को और लौंग को अच्छे से उबाल लेना है। दोस्तों, इसे 2 से 3 मिनट तक उबालना है और उबालने के बाद इसे चाय छन्नी की मदद से छान लेना है और छानने के बाद जब ये हल्का हल्का गुनगुना रहे तभी इसको चाय की तरह पी लेना है। दोस्तों, जब ये गुनगुना रहेगा थोड़ा, तभी इसको पिएंगे तो आपकी खांसी के लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा। दोस्तों, जब इसका इस्तेमाल लगातार 2 से 3 दिन तक करेंगे तो आपकी कितनी भी पुराना खांसी हो वे हमेशा हमेशा के लिए जड़ से खत्म हो जाएगा। दोस्तों, इसका इस्तेमाल सुबह और शाम को करना है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।